दोस्तों इसी वीडियो में हम बात करेंगे कि इंडियन एयरफोर्स में कौन कौन सा हेलीकॉप्टर शामिल है। हैवी लिफ्ट हेलीकॉप्टर की दौर पर रशियन मेड Mi-26 एंड अमेरिकन मेड चिनूक CH-47। मीडियम लिफ्ट और यूटिलिटी हेलीकॉप्टर की दौर पर रशियन मेड Mi-17 एंड इंडियन मेड HAL ध्रुव। लाइट वेट हेलीकॉप्टर की दौर पर हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड की द्वारा बनाया गया चेतक एंड चीता। एंड अटैक हेलीकॉप्टर की दौर पर अमेरिकन मेड अपाचे एंड रशियन मेड Mi-35 एंड इंडियन मेड रुद्र। प्लीज सब्सक्राइब आवर चैनल।